कुछ दिन पहले ये वन प्लस का फ़ोन कस्टमर लेकर के आते हैं और बोलते हैं देखो ये फूट गया है तो क्या करना पड़ेगा। मैं बोलता हूँ ऊपर का ग्लास चेंज कर देता हूँ, हो जाएगा सही। लेकिन वो बोलते हैं अभी तो चल रहा है, चलने दो, बाद में चेंज करवाते हैं। तो कस्टमर लेकर के चले गए हैं, उसके बाद एक दो दिन के बाद देख रहे हैं कि लाइन आ गया और टच पैड भी बरोबर नहीं वर्क कर रहा है। तो मेरे पास विथ फ्रेम ओजी डिस्प्ले पड़ा था। मैं उनको बोलता हूँ ओरिजिनल चाहिए या लोकल, तो वो बोलते हैं ओरिजिनल चाहिए। इतने देर में मैं उसके बाद ओरिजिनल विथ फ्रेम प्रॉपर फिट वगैरह करके के कस्टमर के सामने ये फ़ोन को चेक कर लेते हैं। देख लीजिए प्रॉपर वर्क कर रहा है। आप कमेंट में ज़रूर बताएं आपका फ़ोन में कौन सा डिस्प्ले है, ओजी या कॉपी।